दोस्तों इंडियन एयरफोर्स ने 3 आला दर्जे के जो एयरफोर्स ऑफिसर्स हैं उनको यहाँ पे टर्मिनेट कर दिया है। कुछ न्यूज पोर्टल्स बता रहे हैं कि 2 विंग कमांडर और एक ग्रुप कैप्टन को टर्मिनेट किया गया है। कुछ न्यूज पोर्टल्स बता रहे हैं जैसे कि इंडियन एक्सप्रेस बता रहा है कि एक विंग कमांडर, एक स्क्वाड्रन लीडर और एक ग्रुप कैप्टन को यहाँ पे टर्मिनेट किया गया है। ये एक्चुअली में बड़ी ऊंची रैंक्स होती हैं आईएएफ के अंदर। आईएएफ के अंदर जब इनिशियली आप क्वालिफाई करके ऑफिसर लेवल पे लगोगे तो आप पायलट ऑफिसर, फिर फ्लाइंग ऑफिसर, फिर फ्लाइट ल्यूटेनेंट, फिर आता है स्क्वाड्रन लीडर, विंग कमांडर और ग्रुप कैप्टन। तो काफी आला दर्जे के जो 3 ऑफिसर्स हैं यहाँ पे सस्पेंड किया गया, इनको टर्मिनेट कर दिया गया। इनफैक्ट मतलब सर्विस से इनको बाय बाय कर दिया गया। क्यों? क्योंकि 9 मार्च 2022 को स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को वायलेट होने के चलते एक ब्रह्मोस मिस फायर हो गई। वो पाकिस्तान की टेरिटरी के 100 किलोमीटर अंदर तक उड़ी और जाके वहां पे मियान चानू के पास गिर गई। फॉर्चुनेटली वहां पे कुछ सिविलियन घर तबाह हुए, किसी की मृत्यु नहीं हुई। पाकिस्तान ने एक डिप्लोमेटिक प्रोटेस्ट भी लॉन्च किया था और एक इन्वेस्टिगेशन की डिमांड की थी। पाकिस्तान की डिमांड से पहले ही इंडिया ने यहाँ पे कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बना दी थी। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ने डिटेल इन्वेस्टिगेशन की है। 3 लोगों को यहाँ पे टर्मिनेशन लेटर सर्व हो गया। अब एक सेकंड के लिए आपको लगेगा कि यार हमारे 3 इतने आला एयरफोर्स ऑफिसर्स को पाकिस्तान के चलते हम क्यों टर्मिनेट कर रहे हैं जब कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ। देखिए नुकसान हुआ नहीं है बट हो सकता था। बहुत प्रकार के नुकसान हो सकते थे। पाकिस्तान के साथ एक स्मॉल स्केल वॉर तो भले एक बार को नहीं होता, लेकिन ये जो पर्टिकुलर ब्रह्मोस मिसफायर हुई थी, ये किसी सिविलियन फ्लाइट को हिट कर सकती थी। 40,000 फीट की ऊंचाई पे उड़ते हुए ये 100 किलोमीटर पाकिस्तान के अंदर जाके गिरी थी। पाकिस्तान की किसी मिलिट्री एसेट को टारगेट कर सकती थी, ओवरऑल सिविलियंस को मार सकती थी, कुछ भी हो सकता था। इंडिया के अंदर किसी फ्लाइट को हिट कर सकती थी, पाकिस्तान के अंदर किसी फ्लाइट को हिट कर सकती थी। और इस प्रकार की एक्टिविटीज में गलती का स्कोप नहीं होता। गलती के स्कोप की बात की जाए तो दोस्तों गलती तो आजकल सिविलियन डिपार्टमेंट में भी स्कोप नहीं है। कल की डेट में अगर आप किसी भी ऑफिसर लेवल पे सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम करते हो तो आपके ऊपर टाइम बाउंड रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, बहुत से लीगल केसेस होते हैं, फाइनेंशियल केसेस होते हैं। वहां पे गलती का स्कोप नहीं है। अगर आपने अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में कोई भी छोटी सी गलती की तो उसके लिए आपको रिस्पॉन्सिबल ठहराया जा सकता है, एक्शन लिया जा सकता है। और ये तो आर्म्ड फोर्सेज है। एक मिसाइल, ब्रह्मोस जैसी सुपरसोनिक मिसाइल की मिस फायरिंग अपने आप में बहुत बड़ा इंसिडेंट है। तो ये जो इल्जाम लगाए जा रहे थे कि इंडिया ने जबरदस्ती मिसफायर किया है, पाकिस्तान को धमकाए, सब गलत निकले। एसओपी वायलेट हुआ था और 3 ऑफिसर्स, सीनियर आईएएस ऑफिसर्स को यहाँ पे टर्मिनेट किया गया है। तो एक छोटी सी न्यूज थी, आपके साथ डिस्कस कर ली।